चलिए अब देखिए आपका क्वेश्चन नंबर 6। ये पार्ट का ही क्वेश्चन नंबर 6 है। क्वेश्चन है आपका व्हाट डिड चेरवियाकोव थिंक। तो यहां जो हेल्पिंग वर्ब है वो आपकी डिड है और जो मेन वर्ब है वो थिंक है। थिंक मीन्स सोचना होता है। अब सोचना को पास्ट में ले जाएंगे तो या तो सोचता था या सोचा। तो आपके पास है कि व्हाट मतलब क्या, चेरवियाकोव ने क्या सोचा। मेरे ख्याल से अब लगभग सभी आप सब लोगों को जैसे अर्थ कैसे निकालते हैं ये समझ में आ गया होगा। तो व्हाट डिड चेरवियाकोव थिंक, चेरवियाकोव ने क्या सोचा आफ्टर स्नीजिंग, छींकने के बाद। तो यानी जैसे ही उसने छींक दिया किसके ऊपर, जनरल विजिलॉफ के ऊपर, तो छींकने के बाद उसने क्या सोचा यहां आपको वो बताना है। अब एक बार आंसर के मीनिंग देखिए कि आफ्टर स्नीजिंग, छींकने के बाद। चेरवियाकोव थिंक जो था उसका सेकंड फॉर्म हो जाएगा तो वो थॉट हो जाएगा, क्योंकि पास्ट इंडेफिनिट के अफर्मेटिव सेंटेंसेस में आप सहायक क्रिया नहीं लगाते तो जो मुख्य क्रिया होती है उसकी सेकंड फॉर्म करनी होती है। तो ये हो जाएगा कि आफ्टर स्नीजिंग के छींकने के बाद चेरवियाकोव थॉट, चेरवियाकोव ने सोचा। यानी जैसे उसने छींक दिया तो उसके बाद क्या सोचा कि ही मस्ट गो, कि उसे जरूर जाना चाहिए। या आप सीधे सीधे लिख दें कि ही मस्ट अपोलोगाइज, उसे माफी मांगनी चाहिए, क्योंकि बुक में यह लिखा था कि ही मस्ट गो एंड अपोलोगाइज, उसे जाना चाहिए और माफी मांगनी चाहिए। तो आप इसे डायरेक्ट ही कर सकते हैं कि ही मस्ट अपोलोगाइज, कि उसे माफी मांगनी चाहिए किससे। अब वहां लिखा था टू जनरल विजिलॉफ, तो आप कॉमा लगा के भी लिख सकते हैं कि जनरल विजिलॉफ से। और निश्चित है जब भी कोई आदमी छींक देता है तो एक सामान्य सा सहज भाव में भी बहुत अचानक से छींकने के बाद आदमी आजकल थोड़ा सा मन गया है कि सॉरी बोल ही देता है। तो वही चेरवियाकोव को लगा, लेकिन क्वेश्चन से थोड़ा बना के लिखना है कि व्हाट डिड चेरवियाकोव थिंक, चेरवियाकोव ने क्या सोचा आफ्टर स्नीजिंग, छींकने के बाद। तो आप क्या कहेंगे कि आफ्टर स्नीजिंग चेरवियाकोव थिंक का कर देंगे थॉट, कि छींकने के बाद चेरवियाकोव ने सोचा दैट की ही मस्ट अपोलोगाइज जनरल विजिलॉफ, कि उसे जनरल विजिलॉफ से माफी मांगनी चाहिए, जरूर माफी मांगनी चाहिए, मस्ट। इसके बाद देखिए आपका क्वेश्चन नंबर 7। बहुत सिंपल क्वेश्चन है ये। क्वेश्चन नंबर 7 है आपका कि व्हाट डिड चेरवियाकोव्स वाइफ, चेरवियाकोव की पत्नी ने। अब यहां जो मेन वर्ब है वो आपकी एडवाइज। एडवाइज मीन्स होता है सलाह देना, और डिड की वजह से हो जाएगा सलाह दी। तो चेरवियाकोव की पत्नी ने क्या सलाह दी, हिम, उसको माने चेरवियाकोव को। तो चेरवियाकोव की पत्नी ने चेरवियाकोव को क्या सलाह दी। तो मेरे ख्याल से चैप्टर की यानी जो स्टोरी थी, स्टोरी में आपको ध्यान आ रहा होगा कि जब वो माफी मांग के घर गया था तो घर में पहुंचने के बाद उसने यही बात अपनी पत्नी को बताई। तो पत्नी ने लौट करके फिर कहा कि तुम्हें जरूर माफी मांगनी चाहिए। तब उसने कहा था कि मैं माफी तो पहले ही मांग चुका हूं। समझ में आया कि नहीं। तो आपसे तो केवल इतना पूछा है कि व्हाट डिड चेरवियाकोव्स वाइफ एडवाइज हिम, कि चेरवियाकोव की पत्नी ने क्या सलाह दी उसको। तो वो भी यही सलाह देगी कि छींके हो तो जाओ और माफी मांगो। तो एडवाइस का एडवाइज कर देंगे कि चेरवियाकोव्स वाइफ। अब देखिए यहां एडवाइज लगा है, डिड लगा है, पास्ट इंडेफिनिट में ले जाना है, सेकंड फॉर्म हो जाएगी कि चेरवियाकोव्स वाइफ एडवाइज्ड हिम, कि चेरवियाकोव की पत्नी ने उसको सलाह दी। अब क्या सलाह दी वो आपको लिखना है। तो उसने सलाह दी कि जाओ, लेकिन जब हम दूसरी क्रिया लिखते हैं तो उसे टू लगा के लिखते हैं, तो टू गो लिखेंगे, टू गो एंड अपोलोगाइज, कि जाओ और माफी मांगो जनरल विजिलॉफ से। तो चेरवियाकोव की पत्नी ने क्या सलाह दी कि टू गो, जाओ एंड अपोलोगाइज, और माफी मांगो जनरल विजिलॉफ से। चलिए तो बिल्कुल सिंपल सिंपल से क्वेश्चन है। ए पार्ट के जो सारे क्वेश्चन है वो बहुत इजी हैं। चलिए मैं एक बार सारे क्वेश्चन, चूंकि छोटे क्वेश्चन है इसलिए एक बार और रिवाइज कराए दे रहा हूं, जिससे कोई भी पॉइंट आप भूलेंगे नहीं। जैसे पहला क्वेश्चन है कि हु वाज चेरवियाकोव, चेरवियाकोव कौन था। आप
डायरेक्ट उत्तर में क्या जाएगा आपका? अ माइनर ऑफिशियल के एक छोटा अधिकारी था। दूसरा क्वेश्चन है कि व्हाट वाज चर्वियाकॉफ डूइंग इन द ओपेरा हाउस, कि वो ओपेरा हाउस में क्या कर रहा था? तो जब ओपेरा हाउस नाटक घर होता है, वहां बैठा है कोई तो नाटक देख रहा होगा, तो ही वॉज वॉचिंग अ फेमस ओपेरा इन द ओपेरा हाउस। ठीक है। अगला क्वेश्चन है व्हाट हैपेंड इन द ओपेरा हाउस, ओपेरा हाउस में क्या घटना घट गई? तो चर्वियाकॉफ स्नीज्ड ऑन एन ओल्ड मैन, ये घटना घट गई। तो व्हाट हैपेंड आपको बताना है। तो इन द ओपेरा हाउस चर्वियाकॉफ स्नीज्ड, कि चर्वियाकॉफ ने छींक दिया ऑन एन ओल्ड मैन, एक बूढ़े आदमी पर। अगला है व्हाई डिड चर्वियाकॉफ फील असेम्ड, कि चर्वियाकॉफ को शर्म क्यों लगी? तो शर्म इस बात पे लगी कि उसके सर पे छींक दिया। तो क्वेश्चन है आपका कि व्हाई डिड चर्वियाकॉफ फील असेम्ड, आप कर देंगे कि चर्वियाकॉफ फेल्ट असेम्ड, कि चर्वियाकॉफ ने शर्म महसूस की बिकॉज ही स्नीज्ड, क्योंकि उसने छींक दिया ऑन एन ओल्ड मैन्स हेड, बूढ़े आदमी के सिर पे, और सिटिंग इन फ्रंट ऑफ हिम, उसके सामने बैठे हुए। अगला है हु वाज द पर्सन ऑन हुम चर्वियाकॉफ स्नीज्ड, जिस आदमी के ऊपर उसने छींका उसका क्या नाम था? तो जनरल विजिलॉफ था, पूरा पता दे दो, ऑफ द डिपार्टमेंट ऑफ हाईवेज। फिर क्वेश्चन लिख देंगे कि वाज द पर्सन ऑन हुम चर्वियाकॉफ स्नीज्ड। ये दोनों मैंने अभी आपको कराई है कि व्हाट डिड चर्वियाकॉफ थिंक आफ्टर स्नीजिंग, यानी छींकने के बाद चर्वियाकॉफ ने क्या सोचा। तो छींकने के बाद क्या सोचेगा कि मुझे माफी मांगनी चाहिए। तो आफ्टर स्नीजिंग चर्वियाकॉफ थिंक का थॉट कर दें। चर्वियाकॉफ ने सोचा दैट ही मस्ट अपोलोगाइज जनरल विजिलॉफ। अगला है व्हाई डिड चर्वियाकॉफ्स वाइफ एडवाइज हिम, चर्वियाकॉफ की पत्नी ने उसको क्या सलाह दी? तो यहां भी एडवाइस का एडवाइज कर देंगे। चर्वियाकॉफ्स वाइफ एडवाइज्ड हिम टू गो, जाओ एंड अपोलोगाइज, और माफी मांगो जनरल विजिलॉफ से। यहां तक आपका हो गया। अब देखिए आपका जो बी का फर्स्ट क्वेश्चन है, बी का फर्स्ट क्वेश्चन ये कह रहा है आपका कि हाउ डिड चर्वियाकॉफ अपोलोगाइज, हाउ डिड चर्वियाकॉफ अपोलोगाइज। तो हाउ मतलब कैसे, अपोलोगाइज माने माफी मांगना। अब चूंकि इसे पास्ट में ले जाना है तो माफी मांगी, चर्वियाकॉफ ने कैसे माफी मांगी? कहां? इन द ऑफिस। तो स्टोरी में ये कहां बात पहुंच गई कि वो माफी मांग के घर आ गया, पत्नी ने कही कि माफी मांगो, अगले दिन दाढ़ी वाड़ी बना बनू के बढ़िया हैंडसम सा बन के नई यूनिफॉर्म पहन के और फिर से गया जनरल विजिलॉफ के ऑफिस में। तो वहां का क्वेश्चन है कि वहां जाके उसने माफी कैसे मांगी, क्योंकि इन द ऑफिस लिखा है, यानी उसने ऑफिस में कैसे माफी मांगी, एक तो ये बताना है। दूसरा हाउ डिड द जनरल रिएक्ट, क्या उसने तो माफी मांग ली पर जनरल ने कैसे रिएक्ट किया, यानी उसके माफी मांगने से क्या जनरल खुश हुआ, जनरल नाराज हुआ, जनरल ने उसे क्या कहा, ये रिएक्ट है। जनरल ने क्या प्रतिक्रिया की, तो जनरल ने इस पर क्या रिएक्शन दिया, वो आपको बताना है। क्लियर? चलिए अब इसके आंसर को देख लीजिए, पहले मीनिंग देखिए। चर्वियाकॉफ रीच्ड, चर्वियाकॉफ पहुंचा जनरल्स ऑफिस, जनरल के ऑफिस में। आफ्टर सम टाइम, कुछ समय के बाद। आफ्टर सम टाइम मतलब कुछ समय के बाद। ही स्टार्टेड, उसने शुरू कर दिया। टेलिंग कहना, द प्रीवियस डेज इंसिडेंट, प्रीवियस मतलब पिछले, डेज माने दिन की, और इंसिडेंट माने घटना। एंड वांटेड और चाहा, हिम उससे, टू एक्सक्यूज माफी,
द जनरल वॉज, अब ये दूसरा क्वेश्चन यहां से स्टार्ट हुआ कि हाउ डिड द जनरल रिएक्ट, जनरल ने कैसे रिएक्ट किया, तो वो यहां से स्टार्ट है। द जनरल वॉज एनॉयड, जनरल क्रोधित हुआ। ही सेड, उसने कहा, दैट की ही वॉज टॉकिंग, वह बात कर रहा है, अबाउट द सेम थिंग, अबाउट मतलब बारे में, और सेम थिंग माने उसी बात, कि तुम उसी बात के बारे में बात कर रहे हो, यानी जिस बात पे आपकी पहले बात हो चुकी है, जिस मुद्दे पे पहले बात हो चुकी है, तुम उसी पे फिर बात कर रहे हो। इट वॉज नॉनसेंस, ये मूर्खता है। अब पहले आपको क्या करना है, एक बार जो आप जहां लेकर आए उसको बंद करिए, डायरेक्ट बोर्ड पे देखिए। पहले आपको एक क्वेश्चन करना है कि हाउ डिड चर्वियाकॉफ अपोलोगाइज इन द ऑफिस, कि चर्वियाकॉफ ने ऑफिस में कैसे माफी मांगी, केवल इतना करना है। अभी जनरल ने क्या रिएक्ट किया ये आपको दिमाग में नहीं रखना, तो वो देखिए कैसे, कि चर्वियाकॉफ ने ऑफिस में कैसे माफी मांगी, कि चर्वियाकॉफ रीच्ड जनरल्स ऑफिस, तो ऑफिस में माफी मांगने के लिए वो जनरल के ऑफिस में पहुंचा। ठीक है, क्योंकि क्वेश्चन पास्ट में था तो आप आंसर भी पास्ट में ले जाएंगे, कि चर्वियाकॉफ पहुंचा, चर्वियाकॉफ रीच्ड जनरल्स ऑफिस, जनरल के ऑफिस में। अब वहां शायद आप लोगों को दिमाग में होगा कि बहुत सारे पिटिशनर बैठे हुए थे रिसेप्शन रूम में, तो थोड़ी देर उसको लग गई, उसने वेट किया कि ये पूरा हो जाए उसके बाद ही चलूंगा, तो आप लिखेंगे आफ्टर सम टाइम, क्योंकि उसने जाते से ही माफी नहीं मांगी, कुछ समय के बाद हुआ, तो लिखेंगे आफ्टर सम टाइम। ही स्टार्टेड, उसने शुरू कर दिया, टेलिंग कहना, क्या, द प्रीवियस डेज इंसिडेंट, प्रीवियस माने पिछले, डेज माने दिन की, और इंसिडेंट माने घटना, क्योंकि ये जो छींक वाली बात थी वो एक दिन पहले की थी, तो उसने पिछले दिन की घटना को कहना शुरू कर दिया। क्वेश्चन भी आपसे यही पूछा है कि हाउ डिड चर्वियाकॉफ अपोलोगाइज इन द ऑफिस, क्या ऑफिस में उसने कैसे माफी मांगी, तो पहले आप लिखेंगे कि चर्वियाकॉफ रीच्ड, चर्वियाकॉफ पहुंचा इन द जनरल्स ऑफिस, जनरल के ऑफिस में। अब वहां जाते से ही माफी नहीं मांगी, तो इसलिए क्या कहोगे कि आफ्टर सम टाइम, कुछ समय के बाद। ही स्टार्टेड, उसने शुरू कर दिया, टेलिंग कहना, ठीक है, आफ्टर सम टाइम, कुछ समय के बाद, ही स्टार्टेड, उसने शुरू कर दिया, टेलिंग कहना, क्या कहना, द प्रीवियस डेज इंसिडेंट, प्रीवियस माने पिछले, डेज माने दिन की, और इंसिडेंट माने घटना। जो पिछले दिन की घटना थी उसको कहना उसने शुरू कर दिया, और घटना कहने के बाद एंड वांटेड, और चाहा, हिम, उससे, टू एक्सक्यूज, माफी मांगना, पूरी घटना उसने विस्तार में बताई और उससे माफी मांगी। एंड वांटेड, और चाहा, हिम, उससे, टू एक्सक्यूज, माफी मांगना, और उससे माफी मांगना चाहा। तो इस तरीके से उसने जनरल बिजलॉफ के ऑफिस में माफी मांगी। क्वेश्चन इसमें दो थे, तो ये आप फर्स्ट का आंसर पहले कंप्लीट करिए कि हाउ डिड चर्वियाकॉफ अपोलोगाइज इन जनरल्स ऑफिस, इन द ऑफिस यानी जनरल के ऑफिस में उसने माफी कैसे मांगी। तो माफी मांगने के लिए पहले तो वो जनरल के ऑफिस पहुंचा, तो आप लिखेंगे कि चर्वियाकॉफ रीच्ड, चर्वियाकॉफ पहुंचा, इन द ऑफिस या इन जनरल्स ऑफिस, कुछ भी लिख दें, चर्वियाकॉफ रीच्ड जनरल्स ऑफिस। अब यह भी दिमाग में रखना है कि वहां पहुंचते से ही शुरू नहीं हो गया, क्योंकि वहां बहुत सारे पिटिशनर बैठे हुए थे, तो थोड़ी देर उसको लगी, कुछ जब मुवक्किल निपट गए तो उसके बाद उसने बोलना शुरू किया, और जब लास्ट पिटिशनर भी निकल गया तब जनरल बड़ा क्रोधित हुआ था। तो यहां लिखना है आपको कि आफ्टर सम टाइम, कुछ समय के बाद, ही स्टार्टेड टेलिंग, ही स्टार्टेड, उसने शुरू कर दिया, टेलिंग कहना, क्या कहना, द प्रीवियस डेज इंसिडेंट,
ही स्टार्टेड टेलिंग कि उसने कहना शुरू कर दिया किसको, द प्रीवियस डेज इंसिडेंट, माने पिछले दिन की घटना को उसने कहना शुरू कर दिया। ठीक, एंड वांटेड और चाहा, हिम उससे, टू एक्सक्यूज, माफी मांगना, और उससे माफी मांगना चाहा। क्लियर, इतना याद हो गया। पहले तो वो ऑफिस पहुंचा तो चर्वियाकॉफ रीच्ड जनरल्स ऑफिस, थोड़े समय के बाद बात कहना शुरू किया। आफ्टर सम टाइम ही स्टार्टेड टेलिंग, उसने कहना शुरू कर दिया द प्रीवियस डेज इंसिडेंट, पिछले दिन की घटना को, एंड वांटेड और चाहा, हिम उससे, टू एक्सक्यूज, माफी मांगना। ठीक है, और उससे माफी मांगना चाहा। लेकिन ये सारी बात जब जनरल बिजलॉफ को लगी तो उसे लगा यार ये कल जिस पे 3 बार माफी मांग चुका उसी पे फिर। तो इस पे जनरल बिजलॉफ का आपको बताना है कि हाउ डिड द जनरल रिएक्ट, कि जनरल ने कैसे रिएक्ट किया। तो जनरल एनॉयड हो गया, द जनरल वॉज एनॉयड, ये रिएक्ट है जनरल का। जनरल ने कैसे रिएक्ट किया कि द जनरल वॉज एनॉयड, कि जनरल एनॉयड हो गया, जनरल बड़ा क्रोधित हो गया। ये उसका रिएक्शन है। जो आपसे ये पूछा गया था कि हाउ डिड जनरल रिएक्ट, जनरल ने क्या रिएक्ट किया, तो उसका रिएक्शन ये था कि जब जनरल वाज एनॉयड, कि जनरल इस पर क्रोधित हो गया। समझ में आ गया। तो किस तरीके से उसने माफी मांगी और जनरल का रिएक्शन क्या था। तो माफी कैसे मांगी कि चर्वियाकॉफ रीच्ड जनरल्स ऑफिस, वो जनरल के ऑफिस पहुंच गया, थोड़ी देर के बाद कहना शुरू किया। आफ्टर सम टाइम ही स्टार्टेड टेलिंग द प्रीवियस डेज इंसिडेंट, जो पिछले दिन की घटना थी उसे कहना शुरू कर दिया। एंड वांटेड हिम टू एक्सक्यूज, और माफी मांग ली। अब जनरल ने क्या रिएक्शन किया कि द जनरल वॉज एनॉयड, जनरल बड़ा क्रोधित हुआ और उसने कहा ही सेड। अब ये देखिए, ये चूंकि सेंटेंस आपका पास्ट में है, तो जैसा मैं पीछे बता के आया हूं आपको कि अगर ये पास्ट में होता है तो दैट से जो जुड़ा हुआ होता है उसे पास्ट में लिखना पड़ता है, लेकिन आप अर्थ पास्ट में नहीं करेंगे। तो ही सेड, उसने कहा दैट, कि ही वॉज टॉकिंग, इसका अर्थ क्या है कि ही इज टॉकिंग। उसने कहा कि तुम बात कर रहे हो, लेकिन इज की जगह पे वॉज क्यों लिखना पड़ा, क्योंकि पहला सेंटेंस पास्ट में, तो दैट से जो जुड़ेगा उसको भी पास्ट में ले जाना पड़ेगा। तो जनरल ने कहा कि ही सेड दैट, कि ही वॉज टॉकिंग, कि वो बात कर रहा है उसी बात के बारे में, अबाउट द सेम थिंग, कि तुम बात कर रहे हो उसी सेम बात के बारे में, यानी जिस बात पे अपन कल 3 बार चर्चा कर चुके थे तुम उसी बात के बारे में फिर बात कर रहे हो। तो ही सेड, उसने कहा दैट, उसने क्या कहा था जनरल ने कि ही वॉज टॉकिंग, कि वो बात कर रहा है अबाउट द सेम थिंग, कि तुम तो सेम थिंग को फिर से बात कर रहे हो। अब उसी बात को फिर से बात कर रहे हो, इसका मतलब इट वॉज नॉनसेंस। अब इट वॉज नॉनसेंस का मतलब ये नॉनसेंस है, ये नहीं कि नॉनसेंस था। पास्ट में पहला होने की वजह से पास्ट में ले जाना पड़ता है। समझ में आ गई बात। तो ही सेड, उसने कहा दैट की, क्या कहा था उसने कि ही वॉज टॉकिंग, वह बात कर रहा है अबाउट द सेम थिंग, उसी बात के बारे में, इट वॉज नॉनसेंस। ये तो मूर्खता है कि जिस बात पे अपनी पहले चर्चा हो चुकी है, 3 बार हो चुकी है, उसी पे तुम फिर बात कर रहे हो, इट वॉज नॉनसेंस, ये मूर्खता है। जनरल ने कैसे रिएक्ट किया वो आपको अच्छे से समझना है। जनरल ने क्या रिएक्ट किया था, पहले तो वो एनॉयड हो गया, द जनरल वॉज एनॉयड, और एनॉयड होकर के उसने कहा ही सेड दैट, क्या कहा था उसने कि ही वॉज टॉकिंग, यानी चर्वियाकॉफ वॉज टॉकिंग। तो चर्वियाकॉफ को अपन ने ही मान लिया कि ही वॉज टॉकिंग, और वॉज भी नहीं है, ही इज टॉकिंग, कि वह बात कर रहा है अबाउट द सेम थिंग। लेकिन फर्स्ट पास्ट में है तो इसको बात करना पड़ेगा, पर अर्थ नहीं करेंगे। अर्थ में कहेंगे कि तुम बात कर रहे हो, ही इज टॉकिंग अबाउट द सेम थिंग, समान बात के बारे में, इट वॉज नॉनसेंस, ये मूर्खता है। पूरे आंसर को एक बार फिर से देखिए। क्वेश्चन है आपका कि हाउ डिड चर्वियाकॉफ अपोलोगाइज इन द ऑफिस, चर्वियाकॉफ ने ऑफिस में कैसे माफी मांगी। तो चर्वियाकॉफ पहुंच गया जनरल्स ऑफिस,
तो चर्वियाकॉफ कहां पहुंच गया कि चर्वियाकॉफ रीच्ड जनरल्स ऑफिस, चर्वियाकॉफ जनरल के ऑफिस में पहुंच गया। ठीक है, तो पहुंचने के बाद फिर उसने वहां जाकर के क्या किया, तो पहुंचने के बाद वो कुछ बात अपने, उसने जो भी था उसके दिमाग में जो बात थी कि पिछले दिन ये हुआ, यानी मैंने इससे माफी मांगी, तो इतना सोचने के बाद थोड़ी देर के बाद, क्योंकि वहां बहुत सारे पिटिशनर बैठे हुए थे, तो आफ्टर सम टाइम, थोड़े समय के बाद ही स्टार्टेड टेलिंग, ही स्टार्टेड उसने शुरू कर दिया टेलिंग कहना। और क्या कहना, द प्रीवियस डेज इंसिडेंट, पिछले दिन की घटना को। बेशक वो पिछले दिन में 2 या 3 बार माफी मांग चुका था, लेकिन फिर भी उसने पिछले दिन की घटना को बड़े विस्तार से कह दिया। बात समझ में आई? तो चर्वियाकॉफ रीच्ड जनरल्स ऑफिस, के चर्वियाकॉफ जनरल के ऑफिस पहुंचा। आफ्टर सम टाइम, कुछ समय के बाद, ही स्टार्टेड टेलिंग, उसने कहना शुरू कर दिया द प्रीवियस डेज इंसिडेंट, पिछले दिन की घटना को। और यह घटना उसने क्यों कही, क्योंकि उसने माफी मांगना चाहा। एंड वॉन्टेड हिम, और उससे चाहा, हिम मतलब उससे, टू एक्सक्यूज, माफी मांगना। तो ये जो इतनी बात कही है आपने, तो इसमें हमें यह बताना है कि चर्वियाकॉफ ने जनरल विजिलॉफ के ऑफिस में जाकर के कैसे माफी मांगी। तो पहले तो चर्वियाकॉफ रीच्ड जनरल्स ऑफिस, के चर्वियाकॉफ जनरल के ऑफिस में पहुंच गया। आफ्टर सम टाइम, कुछ समय के बाद, ही स्टार्टेड टेलिंग, उसने कहना शुरू कर दिया द प्रीवियस डेज इंसिडेंट, पिछले दिन की घटना को। एंड वॉन्टेड हिम, और उससे चाहा टू एक्सक्यूज, माफी मांगना। अब इसके बाद जनरल का रिएक्ट बताना है। तो इतनी बात सुनने के बाद, क्योंकि ये बात पहले भी वो कई बार कर चुका था, तो जनरल का रिएक्शन क्या था कि द जनरल वॉज एनॉयड, यानी यही बात बार बार सुन सुन के जनरल वॉज एनॉयड। जो जनरल था वो बहुत ज्यादा एनॉयड हो गया, वो क्रोधित हो गया। तो पहले तो जनरल एनॉयड हो गया, और उसके बाद ही सेड, वो बोला दैट, क्या बोला उसने कि ही वॉज टॉकिंग, यहां थोड़ा सा दिमाग में रखना है कि ही इज टॉकिंग, वह बात कर रहा है। ही वॉज टॉकिंग अबाउट द सेम थिंग, कि तुम जो बात कर रहे हो वो एक ही बात को बार बार कर रहे हो। इट वॉज नॉनसेंस, ये तो बिल्कुल मूर्खता है। क्लियर? चलिए।